हेलो एवरीवन नमस्कार जय जगन्नाथ। तो आज हूँ बुधवार आउ टाइम ए पाखापाखि पूरा 11टा हो गलानी। तो से मुझे फटाफट मोर लंच बन दूसरी। ये मुझे आसिक चिकेन करी बनवार प्रिपरेशन लगी पड़ी। फर्स्ट मुझे आलू को फ्राए कर नौची देन मुझे पूरा सिंपल चिकेन करी बनैबी। जीवन तो नहांते से पळेइछंती ऑफिस माने सकाळ 7टारू से पळेइछंती। आज फैमिली डे अछि मे बी से जल्दी आसीबे। सेति मु जल्दी जल्दी मोर सब काम छेड़ी देकी तापर तांको सहित बुलिया पई जिबी। सेति पई एटी चिकेन करी बनया पई कि आलू को भाजी नैथिले। देन एतिरे सेई पैन रे टिके ऑयल नेकी एथिरे पियाज पकेकी टिके भलसे फ्राए कर नौची। तो प्राय टाइम बुधवार फैमिली डे थाए तो से जीवन जल्दी पळे आसंती आ हमकु भी बुलिया पई कि बहुत टाइम मिली जाए। तो एठी सेति पई बस मु डिनर रो प्रिपरेशन भी एकाळे करि नौची। ए चिकेन करी को ही रखनेबी तो डिनर रे भी हम खाइ नबु। तो एठी पियाज भलसे पूरा गोल्डन ब्राउन हे जैतिला तो सेति पई मते चिकेन ऐड करूची। आ ए चिकेन मु मैरिनेट करि रखनेतिले पूरा 8 to 12 आवर्स पर्यंत। ए चिकेन रे मु अदा रसुन पेस्ट हल्दी लूण मु सब मसला भी पकेकी एकाळे मैरिनेट करनेतिले। तो एथिरे मते आउ किछि एक्स्ट्रा ऐड करिवा दरकार नै। चिकेन को मु भलसे 10 ରୁ 15 मिनिट पर्यंत कसी नेबी। देन एथिरे मु पानी ऐड करनेबी। चिकेन रो कलर एठी फिका देखा जाउची कारण मु एथिरे बिल्कुल भी चिली पाउडर यूज करेनी। जदि मु चिली पाउडर यूज करिबी ताले जीवन जम्मा भी खाइबेनी। तो तांको हिसाब रे ही मते आज चिकेन करी बनैबार थिला। तो सेति पई चिकेन रो कलर टिके एमतिका देखा जाउची। तापर एठी ऑलरेडी 4टा बाजी गलानी जीवन पळे आसलेनी। तो आमे चाललो बुलिया पई की। हेलो एवरीवन नमस्कार जय जगन्नाथ। सो आज आपण मन गोटे छोट रेस्टोरेंट वीडियो मैंने शेयर करी। तो मैं एक्चुअली एटिके आसी खाया पाई कि तो मु उदोंग मगेई जोटा कि गोटे नूडल्स रोची बेसी स्पाइसी नहीं किछ नहीं जापानीज नूडल्स सेटा रोची। तो एठी जोटी मु बसची एटा कोन कहले गोटे रूम रो जति स्पेस रहबो सेति रूम रो जति स्पेस रहबो ना सेई टाइप ही गोटे रेस्टोरेंट रोची। छोट पूरा कुनी रेस्टोरेंट जोटा घर ही कहती। तो मत ये सब जिन बहुत क्यूट लगला। आउ से माने बेसी इथरे इन्वेस्ट करना हैंडमेड सब जिन माने इवेन तांकर से जो चार्ट गुड़ाक भी सब लिखिंट ना जोटा आमर रोचे कौन प्राइस चार्ट गुड़ाक। तो से गुड़ाक भी सेमती हाथ में स्केच लिखिक सब चिपकई। तो गोटे लेडी ही ये कम कर। तो समस्त एत भी कस्टमर ना जन जन आस माने एत सब कस्टमर तो ना बहुत ही कम कस्टमर आसुँच जड़े लेडी ही सब हैंडल कर। तो चलो मुझे देखा आपन को मुझे बस के माने केमती कौन सब अच्छी देखो देखो ये 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing. What? 돈 주세요. 왜요? 게임 할 거예요? 네. 여기 있습니다. I just feel like a beggar. 자, This one is the Korean money and 10,000 won. So let's go. 어디까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing 내 맘은 아직 ing
Oh shit. Aish. Aish. Can you do? $32. 이거. 좋아요. Finally, I got this. Actually ମୋତେ ଏଇ ଦିଟା ହିଁ ଦରକାର ଥିଲା ତ ମୁଁ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଟ୍ରାଏ କରିକି କରିପାରିଲିନି। 좋아요. 네, 좋아요. This one. This one is the boyfriend. His boyfriend I need. This one. I'm not gonna show you this one. This one, the boyfriend. Can we take? Yeah. Okay. Can I do this one? I will do. से रेस्टोरेंट को आसलु एक्चुअली एठी बंद हो गलानी से जाके देखुचंती तो चलो एमे एबे पार्क टी जिबा टी बुला बुली करबा का तापरे घर को जिबा आ 이거 대동 식당? 해동 식당. How upstairs is coffee shop? Yeah. Huh? Yeah. Wow, very beautiful. 그리고 이거 뭐 식당? 이거? come on. तो सांगମାନେ ଏଠି ଟାଇମ୍ ପାଖାପାଖି 7ଟା ବାଜିଗଲାଣି କିନ୍ତୁ ଷ୍ଟିଲ୍ ଏଠି ଦିନ ଅଛି ତ ଆମେ ଏବେ ଚାଲିଲୁ ପାର୍କକୁ ଟିକେ ବୁଲାବୁଲି କରିବୁ ବାସ୍ ଟିକେ ବସିକି ତାପରେ ଘରକୁ ପଳେଇବୁ ତ ଆଜି ପାଇଁ ଏତିକି ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖାହେବା ଗୋଟେ ନେକ୍ସଟ ଭଲ ଭିଡ଼ିଓରେ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗି ତାହେଲେ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନିହାତି କରିଦେବେ ଦେଖାହେବା ଗୋଟେ ଭଲ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ସେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ରହୁଛି ଟାଟା ବାଏ ବାଏ ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।